सर सेंटर वालों ने बहुत मनमानी की, हर जगह मनमानी चल रही है। सेंटर वाले ऐसे बिहेव करते हैं, अगर कोई बच्चा 30 सेकंड लेट हो जाए, जैसे ये इनका कितना बड़ा दुश्मन है, धक्का दे देते हैं गेट से। तुम्हारी भैंस को भोपाल ले जाओ, औकात में रहो। इन्विजिलेटर हो कोई, तुम इन्वेस्टिगेटर नहीं हो किसी एजेंसी के, जीएसटी और इनकम टैक्स की, जो बच्चा तुमसे डरेगा। और गलत किया है क्या जो डरेगा? रोडें तो देख लो बिहार की, बसें टाइम पे पहुंचती नहीं है, ट्रेनें टाइम पे पहुंचती नहीं है, फ्लाइटें अलग से लेट हो रही हैं। कौन सा काम टाइम पे हो रहा है कि बच्चा 30 सेकंड लेट हो जाए तो तुम कनपट्टी पे मार के बाहर कर देते हो उसको?